टिनाइटस ट्रीटमेंट, कान में आवाज़ आना, सन सीटी बजना, घंटी बोलना, साए साए की आवाज़ लगना, ऐसा लगता है पंखा चल रहा है ना 24 घंटे। पहले तो स्लो होता है, फिर उसके बाद बढ़ने लगता है, फिर चौबीसों घंटे होने लगता है। ये भी नहीं कि सो रहे हैं तब भी परेशान करता है, कभी एक कान में होता है, कभी दोनों कान में होने लगता है, और फिर परसिस्ट करता है, कब कंटिन्यूसली चलता रहता है। और आदमी फिर समझ सकते हैं कितनी परेशानी होती है अगर कान में आदमी की प्रॉब्लम होती है। मेरे भी प्रॉब्लम है, मैंने बहुत सारे ट्रीटमेंट करे और बहुत सारे डॉक्टर से मिला, यानी कि हेयरिंग एड भी लगाई जो इसकी साउंड थेरेपी होती है, लाभ नहीं मिला। लाभ किससे मिला मैं बता दूं आपको, कुछ वीडियोस दिए थे उससे लाभ मिला, मगर छोड़ दिया तो फिर प्रॉब्लम होने लगी। तो ये वो चीज़ें हैं जो एक्सरसाइज जीवन की, जो अपने जीवन में अडॉप्ट कर लेते हैं अगर आप छोटी छोटी सी चीज़ें, तो मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं रिलीफ मिलेगा आपको टिनिटस से। टिनिटस ट्रीटमेंट का बड़ा अच्छा उपाय सिद्ध हो सकता है। बाकी जो डॉक्टर्स कहते हैं वो कहते हैं कि इसका दुनिया में कोई ट्रीटमेंट नहीं है एक्सेप्ट सर्जरी। जो मुझे पता चला, हो सकता है आपको अच्छा ट्रीटमेंट हो, तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा प्लीज़। तो कमेंट करेंगे तो हम सारी दुनिया में जाल डाल देंगे, देखेंगे कि टिनाइटस का, इस पर्टिकुलर बीमारी से जो बढ़ रही है दिन ब दिन, रीज़न सबको पता है क्या रीज़न्स होते हैं, क्या कारण है इसके बायोलॉजिकल और इसके जो क्लिनिकल, या इसके जो और चीज़ें हो सकती हैं, वो लंबा वीडियो हो जाएगा। देखिए मैं जो बता रहा हूँ, मुझे जिससे रिलीफ मिला अपनी चीज़ें, है ना, मैं रिलीफ मिला, आज मिला, हो सकता है कल को फिर हो जाए, मैं नहीं कह सकता। मगर मैं जब परेशान होता हूँ तो करने लगता हूँ, ठीक हो जाता हूँ। मगर ड्रॉबैक क्या है कि मैं कंटिन्यूसली उसको नहीं कर पाता, उसे रेगुलर नहीं हो पाता है बोले। देखिए डॉक्टर सुनील जोशी, ये वाइस चांसलर हैं, ये आयुर्वेद विश्वविद्यालय उत्तराखंड के, बहुत सीनियर मर्म चिकित्सा के विशेषज्ञ हैं, ये ज्ञाता हैं बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि एक्सपर्ट हैं, आयुर्वेद का ट्रीटमेंट करते हैं, और ज्ञानी, बौद्धिक, बहुत सारे अवार्ड से ये नवाजे गए हैं। इन्होंने, इनसे मिला, मैं इनसे ट्रीटमेंट पूछा तो इन्होंने दवा दी। देखिए झूठ नहीं बोलूँगा, दवा मैंने नहीं खाई, 1-2 दिन, 10 दिन, 15 दिन खाई, इसके बाद मैंने छोड़ दी दवा। मगर जिससे मुझे रिलीफ मिलता है वो मैं बताता हूँ, और इसमें फिर मैं ब्लेंड की मैंने अपनी वो चीज़ें जो मेरी अपनी ईजाद करी हुई हैं, मुझे उससे बड़ा अच्छा लगा, उससे फ़ायदा हुआ। आप देखिए अगर ट्रीटमेंट, ये टिनिटस ट्रीटमेंट अगर आप फॉलो करते हैं, मगर एक चीज़ बार बार कहता हूँ, देखिए अपने फिजिकल मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स की एडवाइस के बिना बिल्कुल नहीं जाएँ। लोग बाग कहते हैं कि डैमेज होने लगा, प्रॉब्लम होने लगी, तो उसमें गोपाल जी कहीं रिस्पॉन्सिबल नहीं। मैं इसको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं इसको रिकमेंड नहीं कर रहा, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, एजुकेट कर रहा हूँ कि मुझे इससे अच्छा लगा। आपको अच्छा लगे, आपको ना लगे, ये आपका भाग्य, आपका अपना पुरुषार्थ। मैं कहीं इसमें रिस्पॉन्सिबल नहीं। कोई डैमेज होता है, कोई प्रॉब्लम आती है, इकोनॉमिकल, फाइनेंशियल, इमोशनल, कोई कहीं प्रॉब्लम आती है, तो मैं उसमें रिस्पॉन्सिबल नहीं। ये मैं एजुकेट कर रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, आप कंसल्ट कीजिए, योगा एक्सपर्ट्स हैं उनसे कंसल्ट कीजिए, अच्छा लगता है तो अडॉप्ट कीजिए। देखिए क्या करना है, समय वेस्ट नहीं हो आपका। उंगलियाँ अपनी हाथ के लेके, टिप्स उंगली की, जहाँ चोटी होती है ना इंसान की पर्टिकुलर पॉइंट पर, इस चोटी पे, ये जोशी जी ने जो मुझे बताया, मुझे बड़ा अच्छा लगा। आँखों के लिए भी बड़ा अच्छा है, बता दूँ आपको। ये चोटी जहाँ होती है ना, यहाँ उंगलियों से, ये अपने 8 उंगलियों से इस तरीके से, और प्रेस कैसे करना है, ऐसे दबाना है, प्रेस देना है, मतलब कंफर्टेबली, जेंटली, जितना टॉलरेट कर सकते हैं उतना दबाया, प्रेस किया, और फिर प्रेस करने के बाद में काउंट किया, प्रेस करे रखा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, रिलीज़ कर दिया, फिर प्रेस किया, रिलीज़ कर दिया, दोनों हाथों से, जैसे मैंने दबाया, दबा रहा हूँ, देखिए मेरे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, छोड़ दिया, रिलीज़ कर दिया, सांस भरी, रिलीज़ कर दिया, फिर सांस भरी, अंदर ही अंदर मन मन में गिन रहा हूँ, है ना, मैं तो राम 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 नाम जपता हूँ, आप वाहे गुरु जपिए, आप, है ना, आप जो भी आपका अच्छा लगता है, कृष्णा कृष्णा जपिए, आप शिव शिव जपिए, जो आपको अच्छा लगे। मैं तो राम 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 जपता हूँ। जैसे मैंने दबाया, फिर मैं क्या करता हूँ, एक हाथ से दबाना शुरू किया, ऐसे ही एक हाथ से दबाया, जहाँ चोटी है ना पर्टिकुलर उसी पॉइंट पे, ये ब्रह्म, इसमें ब्रह्मरस में, यहाँ ब्रह्म रंग में नहीं, स्कल में नहीं, चोटी जहाँ होती है इंसान की, चोटी रखते हैं ना, बोधी जिसको बोलते हैं, यहाँ पे फिर दबाया, पहले एक हाथ से भी दबा लिया, फिर ऐसे यूँ, फिर छोड़ दिया, फिर ऐसे दबाया, फिर छोड़ दिया, फिर दोनों हाथ से दबाया, अच्छे से प्रेस करना है, राम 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 राम, फिर छोड़ दिया, छोड़ दिया, बड़ा आराम मिलेगा इससे। उसके बाद में क्या किया, थंब, दोनों नाखून काट लीजिएगा, नाखून ना बड़े हों, आँखों की जो ये आप बॉल्स दिखाई दे रही हैं, इसमें नाक के जड़ में, आँख के अंदर नहीं करना है ना, आँख के बाहर नहीं करना, ये जो नाक और जहाँ टच जो जॉइंट होता है, इसकी जड़ में जाइए, अंगूठा ले जाके महसूस कीजिए और प्रेस कीजिए अच्छी तरीके से, मतलब आँखों को नहीं प्रेस करना, ये नोज़ के जो पॉइंट, ऊपर वाला पॉइंट है, इसके अंदर की तरफ ऐसे प्रेस करेंगे, अपने आप आपको पॉइंट मिल जाएगा। अब वही प्रेस किया, राम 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 राम, रिलीज कर दिया, रिलीज कर दिया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, रिलीज कर दिया,
ये रिलीज़ कर दिया। कोई संख्या नहीं है, 10 15 20 बार, 30 बार, 40 बार, जितना आप टॉलरेट कर सकते हैं। रिलैक्स करने के लिए थोड़ा सा आप ऐसे कर सकते हैं आँखों को, है ना, तो इससे आंखें रिलैक्स होती हैं। पैड से हल्का सा प्रेस करके ऐसे प्रेस करिए तो आंखें रिलीज़ होने लगेंगी। तो ये 2 एक्सरसाइज मुझे बड़ी अच्छी लगी। और तीसरा जो मैं पर्टिकुलर पॉइंट ये वाला, एक जो मैं अपना जो मेरा इसको ब्लेंड किया मैंने, यहाँ देखिए आप, ये जो जॉ है, इस जॉइंट का जो पॉइंट है, आप मुँह खोलेंगे ना ऐसे, हाँ, तो गड्ढा दिखाई देगा, कैविटी दिखाई देगी। ये यहाँ ये पर्टिकुलर मिल गया पॉइंट, ये है ना। मुँह खोल के क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज 10 15 20 बार करा, लेफ्ट 10 3 बार, रिलैक्स किया। फिर दुनिया भर की एक्सरसाइजेज बताते हैं, वो सब जो भी आप कर सकते हैं अपने करते रहिए। एक मैंने फिंगर का भी बताया था, वो भी मुझे बड़ा अच्छा लगा, मगर जिससे मुझे लाभ मिला वो है नाद। देखिए बिल्कुल योग का विषय है ये वाला, बिल्कुल योग का विषय। और इसमें योग के विषय में कैसे करना है, कानों के जो ये जो हाथों के जो पैड हैं, कानों को हल्के से रखिए और फिर हल्के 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 प्रेस कीजिए ऐसे, है ना, एकदम से नहीं करना, ऐसे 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 प्रेस कीजिए और नाद कीजिए। जैसे नाद को ओम बोल सकते हैं, राम बोल सकते हैं, जो भी नाद करते हैं होम बोल सकते हैं, ऐसे ऐसे प्रेस कीजिए और गर्दन को हल्का सा टिल्ट कर लीजिए नीचे। नाद करते रहिए और नाद करते करते गर्दन को उस कंफर्टेबल पोजीशन में झुका लीजिए। एक ऐसी स्थिति आ जाएगी, थोड़ा हल्के दबाइए, फिर अंदर प्रेस कीजिए, यानी कि इतना प्रेस कीजिए कि कानों में वैक्यूम क्रिएट हो जाए। ये देख रहे हैं आप, फट की आवाज़ आएगी, ऐसे फट की आवाज़ आएगी। तो पहले धीरे धीरे करके, जैसे नाद करते जा रहे हैं, इसको प्रेस करते जा रहे हैं, और जो नाद हो रहा है, अभी नाद हम नाभि से कर रहे हैं, है ना, अपने अपने मूलाधार से लेके और आज्ञा चक्र तक हम जा रहे हैं। मगर ये नाद जो करना है, ये नाद केवल केवल इसी स्कल में ही करना है, इतने हिस्से में। और क्या होगा, एक ऐसी स्थिति आ जाएगी, आप खुद महसूस करेंगे। ये मैं बता रहा हूँ तो शायद नहीं समझा पाऊँगा आपको, आप करेंगे ना तो एक ऐसी स्थिति आएगी। मैं दबा रहा हूँ धीरे धीरे, अब ये वाला पॉइंट आ गया, इस पॉइंट पे कानों में खुजली होने लगी। तो ये खुजली करनी है कानों में, यानी कि नाद करके कानों में खुजली करनी है। और जहाँ खुजली हो ना, तो फिर वहाँ अपने ये गुंजन नाद करते रहिए, जैसे भावना करता है ना, गुनगुन गुनगुन। गर्दन झुका लीजिए जितनी जितनी कंफर्टेबली, जिस पॉइंट पे आपको वो जोन मिल जाए, जो ऑप्टिमम पॉइंट मिल जाए खुजली वाला, वो पॉइंट पकड़ना है। और जब वो पॉइंट मिल जाए, जब खुजाए अब, तो कान हाथों को अंदर बिल्कुल वैक्यूम हो जाएगा, फट की आवाज़ आएगी, फट ऐसे बोलना है, फट। ये देखना है, अब मैं प्रेस किया, फट, तो कान में खुजली होने लगी। और जो खुजली खुजाना जो है ना, इसके खुजाने की ट्रिक तरीका, ऐसे ऐसे नहीं खुजाना, ऐसे खुजाना है, अप एंड डाउन, टू एंड फ्रो, अप एंड डाउन, टू एंड फ्रो, अप एंड डाउन, टू एंड फ्रो, अप एंड डाउन, टू एंड फ्रो। और उसके बाद में फिर जैसे रब करते हैं, मसाज करते हैं, जो भी कुछ करते हैं, हाथों को रब करते हैं, है ना, कानों को खींचते हैं, वो सब अपना अपना बहुत सैकड़ों वीडियो मिल जाएंगे आपको। ये जो मुझे अपना लगा। और देखिए टिनिटस का, टेनाइटस का, देखिए बिल्कुल रिलैक्स हो गया बिल्कुल इस समय, बिल्कुल पता नहीं चली कहाँ गई साउंड। मगर ये चीज़ ऐसा है ना कि दिन में 1 बार 2 बार 3 बार ये करते रहें, तब फिर देखिए ये वो चीज़ें होती हैं ना कि अपने आप शरीर बोलने लगता है। तो देखिए चेहरे में एकदम से मेरे रौनक आ गई, जिस समय बैठा था ना तो प्रॉब्लम हो रही थी, और जैसे ये मैंने फिनिश किया तो मुझे रिलैक्स हो गया, है ना। अब ये रिलैक्स घंटे 2 घंटे 4 एक दिन 2 दिन रहेगा, मैं भूल जाऊंगा। अगर मान लीजिए मैं इसको एक्सरसाइज को रेगुलरली 1 2 बार 3 बार दिन में कर लेता हूँ, हो सकता है ठीक हो जाए, मेरा भाग्य अगर अच्छा ठीक हो जाए, आपका भाग्य अच्छा तो आप भी ठीक हो जाएँ। मगर ये बार बार हिदायत करता हूँ, देखिए मैं एजुकेट कर रहा हूँ, अपना नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, कहीं ये मत समझिएगा कि मैंने आपको रिकमेंड किया है, मैं कोई डॉक्टर हूँ। अपने फिजिकल मैनेजमेंट एक्सपर्ट से ज़रूर आप कंसल्ट कीजिएगा। टिनिटस के बहुत सारे वीडियोज़ और भी देख सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और एक रिक्वेस्ट लास्ट में करता हूँ हमेशा, लाइक सब्सक्राइब फॉरवर्ड एक नोटिफिकेशन बेल में क्लिक करके प्लीज़ ऑल का बटन ज़रूर दबा दें। गोपालाजी मोटिवेशनल वीडियोस के मल्टीपल सब्जेक्ट्स डिफरेंट प्लेलिस्ट में आपको आपकी चॉइस के अकॉर्डिंगली, आपकी नीड्स के अकॉर्डिंगली मिलते चले जाएंगे। देखिए मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। ठीक, ऑल द बेस्ट, गुड लक। भगवान करे आपका टिनाइटस ठीक हो ही होगा, क्यों नहीं होगा। दिन में आस्था होनी चाहिए, लगन होनी चाहिए, नाद होना चाहिए। करिए, ऑल द बेस्ट। फिर दोबारा शुभकामनाएं आपको।